पता नहीं कहाँ आ गई मम्मी मैं। मम्मी ये तो बड़ा अच्छा इलाका लग रहा है, लेकिन जगह नहीं पता चल रही कौन सी है। जगह कौन सी है? वेगस मॉल। अच्छा मम्मी ये भैया कह रहे हैं वेगस मॉल है, बड़ा सुंदर है, लेकिन ये बात करूँ क्या इनसे? इनसे बात कराऊं? मम्मी से बात करना मेरी। हेलो चलो मम्मी नमस्ते। नमस्ते मम्मी। अब देख तू, आंटी अब नमस्ते। देख तू। सॉरी, ये वेगस पे है, गेट नंबर 2 पे, सेक्टर 14। हाँ हेलो हेलो आंटी, आवाज आ रही है आपको मेरी? मम्मी बेहोश हो गई होंगी। हेलो मम्मी बेहोश हो गई क्या? आवाज बहुत अच्छी है, आवाज सुनो। हाँ आंटी जी, वेगस आ जाओ, वेगस। हाँ पकड़ लो। वेगस। ये क्या हो गया? मेरी मम्मी बहुत हैंडसम है, मेरे से ज्यादा। अच्छे है ना? मम्मी ये